डाक्तर बिना प्रेस्क्रिप्शन ने आउ मिलबनी कफ सिरप साधारण काश हेले भी मन इच्छा फार्मासी कफ सिरप किनी पारिबेनी लोके। केंद्र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षर औषध बिक्री नियम को कड़ा करा ड्रग्स रूल्स 1945 संशोधन नुआ नियम हिसाब से कफ सिरप सहित सबू सिरप आधारित औषध एवं ओवर द काउंटर बा ओटीसी श्रेणी रे एगुड़िक रहिबो नाही। एणिकी ए औषध गुड़िक केवल डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन आधार रे ही फार्मासी मिल पार। ए नुआ नियम 2026 जून 9 तारिख रे अधिसूचित करा जायछि। गत वर्ष डिसेम्बर में प्रस्तावित खसड़ा उपरे साधारण लोकंकर मतामत नवा पर सरकार निष्पत्ति नहीं। संप्रति मध्यप्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीवा जो शिशु मृत्यु घटना समग्र देश को चिंतार पकई देथिला। यापर सिरप तैयारी गुणवत्तार जांच और विक्रय प्रक्रिया पर कड़ा नजर रखा दाबी जोर धरथिला। यापर एभली कड़ा पदक्षेप सरकार नहीं। लगुच कफ सिरपटा गोटे डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन दरकार। आज जहाँ जन थंडा होची से गोटे औषध दुकान कफ सिरपटा आनी खाऊँ। जोटा असुविधा था पेडियाट्रिक कफ सिरप ताकू आम 6 मास तलू बंद कर देचु। पेडियाट्रिक सिरप बिक्री हेनी निहाती डॉक्टर इमरजेंसी थे डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन बिक्री हम ओटीसी काढ़ी बर्तमान कहले प्रेस्क्रिप्शन आमर कौन अच्छे आम कहीदेव कालठू जे कहीं बिकबनी आ कौन अच्छे आम दुकान करूँ सरकार नियम लागू कर जो मैंने ऑनलाइन कौन नियम अच्छी जार कफ सिरप दरकार हम से ऑनलाइन मगे खाइबे आम दुकान किणवे आ कौन।